समक्ष कृष्ण भक्ति मीराबाई पर एक नाटक प्रस्तुत करने जा रहे हैं, जिसमें दीक्षिता है बालपन की मीरा, रेनू है मीराबाई की माँ, दक्ष चौहान है राजा भोजराज, शौर्य गुप्ता है मीराबाई, सिमरन है उदाबाई, संचित है राणा कुंभा और प्रियांश है सैनिक। संवत 1573 में मीराबाई के गुरु रविदास जी की उपस्थिति में कुंवर भोजराज और मीराबाई का विवाह संपन्न हुआ। रंग में तेरे रंग गई गिरधर, छूट गया जग सारा। रंग में तेरे छूट गया जग सारा, बन गई तेरे प्रेम की जोगन, लेकर मन दिख तारा। बन गई तेरे प्रेम की जोगन, लेकर मन दिख तारा। आ मेरी बाह पकड़ लो शामरे, यही सती धर्म है, तुम्हें अपना हार श्रृंगार त्यागना होगा। मेरे तो मेरे घर को पाले दूसरा न कोई, मेरे तो गिरिधर को पाले दूसरा न कोई, जाके सर Oh.
ये मीरा तो पूरे सिसोदिया खानदान की नाक कटवा कर ही मानेगी। सैनिक उसे पकड़ के नदी में फेंक दो। छोड़ो मुझे। संताओ इस तरह वो साधु संगत के भीड़ के बीच वो नास्तिक आती है। अब हमारे राजमहल में भी अब लोग बातें बनाने लगे हैं। इसका बस एक ही रास्ता है, मीरा की मृत्यु। सैनिक वो पिटारी लेकर आओ। उदा भाई तुम इस सांप को पिटारी में बंद कर मीरा बाई के पास ले जाओ और तुम उससे अपनी ओर से ये भेंट करो, फिरो जरे हार कहकर पिटारी उसके हाथ में दे देना। कैसा आप कर भैया? मीरा तुम्हारे कृष्ण भक्ति में नाचना गाना राज परिवार को अच्छा नहीं लगता। तुम हमारे राज परिवार की बहू हो और लोक राज की कुछ तो चिंता करो। मेरे पति भगवान कृष्ण तो अमर है, मेरा तो संपूर्ण जीवन उसके लिए समर्पित है। फिर मुझे लोक राज से क्या भय? जो मन श्री कृष्ण की भक्ति में लीन रहता है उसके लिए संसार की कोई वस्तु श्रेष्ठ नहीं। ठीक है मीरा, ये तुम्हारे ही लोग कहा लेकर आई थी, इसे की ओर से स्वीकार करो। मीरा ने प्रभु श्री कृष्ण का स्मरण करते हुए जैसे ही पिटारी को खोला तो पिटारी में नाक की जगह हीरो का हार ही था। ये देखकर उदा भाई चकित रह गई और ये चमत्कार देख मीरा बाई के चरणों में गिर गई। ये युक्ति जरूर कारगर सिद्ध होगी, मीरा को महल में बुलाया जाए। मीरा बाई को राज दरबार में लाया जाता है और सभी के समक्ष मीरा बाई को श्री कृष्ण के नाम का स्मरण कर वो विष का प्याला पी लेती हैं। पर सभा में सभी यह देखकर हैरान रह जाते हैं कि मीरा बाई को कुछ नहीं होता। मीरा पुकार उठी गिरिधर गोपाला, मीरा पुकार का भरा प्याला, भर गया अमृत में विष का भरा प्याला, विष का भरा प्याला, विष का भरा